लगता है ससुर जी हैं। खोबड़ा तो तुम्हारा जाना पहचाना लग रहा है। अरे ससुर जी बैठो, हम तुम्हारे लिए नाश्ता लेके आ रहे हैं। मालिक बुढ़ा आया है, कुछ नाश्ता दोगे या तमाचा खिला दें? लेकिन हमने देखा है कि वो एक मोबाइल लेके आए हैं तुम्हारी बीवी के लिए और तुम्हारे लिए नहीं लाए हैं। हाँ, नाश्ते में फिर तमाचे खाएगा ये आज। अबे साले का दिमाग ठीक करते हैं जाके। सुना एक मोबाइल लाए हो अपनी बेटी को देने के लिए। अरे सुनो तो। तुमने मुझे गुस्सा दिला दिया है, अब ये लो तमाचा खाओ। अरे ये मोबाइल तुम्हारे लिए लाए हैं। हैं? हमको खुशी हुई कि तुमको बढ़िया मोबाइल मिल गया। लग तो नहीं रहा है। हैं? साले मेरे मोबाइल चोरी कर रहा। नका बटाओ साले। हैं? मालिक तुम रख फोन। गंदी नाली के कीड़े की टट्टी, ये लो तमाचा खाओ। रुको मिलिट्री बुला के ला रहे हैं।